हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी A35 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी A35 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर देना है। अगर आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है गाइस, आपका जो स्पीकर है उससे कोई भी साउंड नहीं आ रहा है गाइस, आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है तब भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं हो रहा है, नोटिफिकेशन आने से भी साउंड नहीं आ रहा है, गेम्स वगैरह खेल रहे हो उसमें भी आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, आप लोग जो मूवीज़ वगैरह देख रहे हो उसमें भी जो है आपका कोई भी साउंड आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है, तो कैसे आप लोग जो इस साउंड प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा थोड़ा नीचे, म्यूट ऑल साउंड्स का। तो इसका मतलब क्या होगा कि आपका जो भी साउंड होगा, मतलब ऑल साउंड, देखिए आपके फ़ोन में जो भी साउंड होगा वो सब बंद हो जाएगा, म्यूट हो जाएगा, आपके फ़ोन में कुछ भी साउंड नहीं आएगा। तो आपको जो इस ऑप्शन को एक बार चेक करना है। अगर ये ऑन है यहाँ पर से तो इसको क्लिक करके बंद कर देना है। बंद करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। अभी आपके फ़ोन में जो है मूवीज़ वगैरह देखने से भी साउंड आ जाएगा, मतलब आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी A35 5G फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।